Assalamu alaikum, I'm Mirza Zuhaib Beg and you are watching my channel, Zuhaib Beg channel. So today I'm going to explain the wildlife sanctuaries of in Pakistan. Pakistan ke andar kaun kaun si wildlife sanctuary hai. Aaj hamara topic isi se relate karta hai. Aur jaise ki aap sab first page pe dekhiye, to here I'm present here and in the front of Astur Wildlife Park, or you can say that the Wildlife Division Astur Diamir Parks and Wildlife Department Gilgit Baltistan. So yahan par jaane ka jo hai wo ek mauka mila aur I really enjoyed such a tour of Gilgit Baltistan. So thank you very much to all my family, to all my friends, especially who was with me in this tour. So today I'm going to explain about such kind of sanctuaries throughout the Pakistan. So let's start with the name of Allah Almighty. What do you say about the wildlife sanctuaries? Sanctuary is an area dedicated to protection and maintenance of wildlife, where hunting is strictly prohibited. Beside national parks, jungles, there are many wetlands and water reservoirs. That means sanctuary jo hai, wo ek aisa area hai jo specially protected, protect kiya ja raha hai, jahan pe protection ki ja rahi hai, especially wild animals ki, aur wahan pe strictly prohibited hunting. Agar koi hunting karta hai to isko heavy fine hota hai, matlab usko jail jana pad sakta hai, aur plus usko jo hai bahut sari problems ka samna karna pad sakta hai, because the rules are strict for the sanctuaries, because in this region the specialized species that are near to endangered, that are very rare species, are preserved. So what do you know about the different kind of sanctuaries in Pakistan? So wildlife sanctuaries in Pakistan, the first wildlife sanctuary is Baltistan Wildlife Sanctuary. Second is the Hub Dam Wildlife Sanctuary. The third one is the Astur Wildlife Sanctuary, Cholistan Wildlife Sanctuary, then Mahal Kohistan Wildlife Sanctuary. The number six, Karga Wildlife Sanctuary. Number seven is the Naltar Wildlife Sanctuary, and number eight, Nara Desert Wildlife Sanctuary, and the last one is about the Run of Kutch Wildlife Sanctuary. So these are some most common wildlife sanctuaries present in Pakistan. So there are many wildlife sanctuaries like Chashma and Gaddu Biraj Wildlife Sanctuary in Pakistan that we will discuss later on. So the first one is the Baltistan Wildlife Sanctuary. What do you know about Baltistan Wildlife Sanctuary? The area of Baltistan Wildlife Sanctuary, naam se zahir hai ki Baltistan ka jo region hai, Gilgit Baltistan ka jo suba hai, wahan par Baltistan ka jo region hai, wahan par ye wildlife sanctuary located hai, aur almost 415 square kilometer ka area hai jo ye surround kiya hua hai. इस रीजन ये पाकिस्तान के नॉर्दर्न साइड पे, नॉर्दर्न जो रीजन है वहां पर प्रेजेंट है, और इसी के साथ जो है वो अस्तोर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और अस्तोर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो इसकी साउथ और ईस्ट पे फैली हुई है, जबकि इंडस रिवर जो है वो मुख्तलिफ विलेजेस के करीब से पास करते हैं, जैसे रोंडू और शिंगस जो है स्कर्दू डिस्ट्रिक्ट के पास जो है, मतलब ये इसकी बाउंड्रीज हैं, बाउंड्रीज ऑफ दिस बल्तिस्तान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. सो ईयर ऑफ एस्टेब्लिश 1975 में ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट है, और इसका मेन पर्पज ये था कि जो थ्रेटेंड स्पीशीज है उनको कंजर्व करना. सो देयर आर मल्टीपल थ्रेटेंड स्पीशीज दैट आर कंजर्व इन दिस बल्तिस्तान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. द फर्स्ट वन इज द स्नो लेपर्ड. हियर यू कैन see this one is a very dangerous kind of leopard. So the first second one is a brown bear. Yahan par preserve kiya lynx jo hai, this one is a lynx, and cat family, canary family se belong karta hai, aur tibetan wolves hai, definitely tibetan sand foxes hai, kyunki baltistan jo hai wo snow peaks hai wahan pe, to mainly jo snow related animals hai wahan par exist karta hai. Markhor bee present hai, baral. बारल जो है वो ब्लू शीप भी कहलाती है, दिस इज द ब्लू शीप, और साइबेरियन एबिक्स, दीज आर द सम मोस्ट कॉमन मैमल्स, प्रोटेक्टेड मैमल्स प्रेजेंट इन दिस रीजन ऑफ बल्तिस्तान नेशनल पार्क. नाउ द सेकंड वन इज द हब डैम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, वेरी इंपॉर्टेंट. हब डैम जो है वो तकरीबन 32 स्क्वायर माइल्स पे मुश्तमिल एक रकबा है, और खासतौर पर ये हब रिवर के साथ साथ जो है वो मूव करता है. लोकेशन जो है हब डैम इन बलूचिस्तान एंड सिंध, और दिस वन इज द थर्ड लार्जेस्ट डैम इन पाकिस्तान, एज यू नो, सिचुएटेड इन द नॉर्थ ऑफ कराची, बॉर्डरिंग द किर्थे नेशनल पार्क, एंड ऑन द अदर हैंड यू कैन से दैट इट्स अ स्मॉल पार्ट इज आल्सो प्रेजेंट इन द बलूचिस्तान. द डैम जो है वो 1981 में जो है हब रिवर के अंदर ऊपर कंस्ट्रक्ट किया गया, और खासतौर पर जो है वो एरिड प्लेन्स और स्टोनी हिल्स जो है इसकी सराउंडिंग में प्रेजेंट थी, और बहुत सारे शैलो बेस जो है और स्मॉल आइलैंड्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं, और ज्यादातर वाइल्ड लाइफ
ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसका ज़्यादातर हिस्सा जो है वो बलूचिस्तान में प्रेजेंट है और बलूचिस्तान में लोकेटेड है, जबकि स्मॉल पोर्शन जो है वो प्रेजेंट है इन द रीजन ऑफ द सिंध. सो ईस्टर्न शोर्स एंड एरिया ऑफ साउथ ऑफ डैम इन सिंध और प्रोटेक्टेड होते हैं, जैसे कि बता चुका हूँ कि कीर्थन नेशनल पार्क और हब डैम सेंचुरी जो है. लेक फॉर्म बाय डैम कवर एन एरिया ऑफ 32 स्क्वायर माइल्स एंड आइडियल प्लेस फॉर बर्ड्स वॉचिंग. बर्ड्स की बड़ी पॉपुलेशन, माइग्रेटरी बर्ड्स और सीजनल बर्ड्स जो है वहाँ पे प्रेजेंट होती है उस हब रिवर के साथ साथ. एस्टेब्लिशमेंट जो है एस्टेब्लिशमेंट में प्रॉपरली अगर देखें तो प्रोटेक्टेड स्पीशी को मुख्तलिफ तरह की स्पीशीज को प्रोटेक्ट करने के लिए एस्टेब्लिश की गई. रीजन ऑफ एस्टेब्लिशमेंट यही है, जैसे कि उड़ियाल है, पंजाब उड़ियाल जैसे सुना होगा आपने, लद्दाख उड़ियाल जो है, वाइल्ड गोट जो है, वुल्फ, दिस वन इज अ वुल्फ, एंड जैकल जो है भेड़िए, सॉरी जैकल जो है गिदर जो है वो भी यहाँ पे प्रेजेंट है, चिंकार है, पेंगोलिन स्पीशी, दिस वन इज अ पेंगोलिन कवर्ड बाय द आर्मर स्केल्स, एंड कॉमन फॉक्सेस हैं, और आइडियल प्लेस फॉर बर्ड्स वॉचिंग, और कुछ ऐसे कुछ रेप्टाइल्स भी हैं जो इस हब डैम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के में प्रेजेंट है. द नेक्स्ट वन इज द वेरी इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, नेम इज द असोर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. अकॉर्डिंग टू द एरिया एंड लोकेशन ऑफ दिस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, दिस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कवर अबाउट 416 स्क्वायर किलोमीटर इन द नॉर्थ ऑफ द अस्तोर वैली. अस्तोर वैली से नॉर्थ में प्रेजेंट है और जहाँ पर दो जगह मेनली इंडस रिवर जो है उसके जंक्शन पर प्रेजेंट है. अस्तोर वैली फ्रॉम द जंक्शन विद द इंडस रिवर, इन स्टोर वैली से अगर हम जंक्शन की तरफ मूव करें इंडस रिवर की तरफ तो देन परिशगाह के ऊपर जो है वो ये मुमर स्टोर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलती है. प्रोटेक्टिव स्पीशीज खासतौर पर स्टोर मारखोर है और वही मोस्ट कॉमन स्पीशी है अस्तोर मारखोर. द महल कोहिस्तान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इसको अगर देखें नंबर फोर पे, तो एरिया जो है 655 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है और लोकेशन जो है वो साउथ ऑफ द कीर्थर नेशनल पार्क, दैट मीन जो सिंध के अंदर कीर्थर नेशनल पार्क है उसके साउथ में प्रेजेंट है. प्रोटेक्टेड स्पीशीज में कॉमन फॉक्स, कॉमन फॉक्स, रेड फॉक्स और जैकल्स हैं, जंगल कैट्स हैं, इंडियन कोबराज हैं, देन दीज आर द रेप्टाइल्स लाइक इंडियन कोबराज. चिंकारा जो है वो आप जानते हो कि वो एक मैमल है, ऐसे ही उड़ियाल भी एक मैमल है, जबकि मॉनिटर लिजर्ड, दिस वन इज द मॉनिटर लिजर्ड, वन ऑफ द लार्जेस्ट लिजर्ड प्रेजेंट ऑन द सर्फेस ऑफ द अर्थ इज अ मॉनिटर लिजर्ड. सो दिस वन इज ऑल्सो प्रेजेंट इन द महल कोहिस्तान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. नंबर फाइव चोलिस्तान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, अकॉर्डिंग टू द चोलिस्तान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, साउथ ईस्टर्न पोर्शन ऑफ द प्रोविंस पंजाब, पंजाब के साउथ ईस्टर्न पोर्शन पे हम यानी जुनूब मशरक पोर्शन की तरफ अगर मूव करें तो वहाँ पर ये लोकेटेड है और कुछ रेयरेस्ट जो वाइल्ड लाइफ स्पीशीज है पाकिस्तान के अंदर उनको ये सेव कर रही है. प्रोटेक्टेड स्पीशीज में लाइक डेजर्ट वुल्फ है, जैकल्स है, इंडियन मोंगूज है, ग्रे मोंगूज है, यू कैन सी है ये मोंगूज जो है, नेवला जो है ये देख सकते हैं आप, कैरकल कैट्स हैं, ब्लैक बक यानी नायाब काला हिरन जो है वो भी यहाँ पे प्रेजेंट है, इंडियन फॉक्सेस हैं, इंडियन सिवेट्स हैं, कैनेडी फैमिली से डेजर्ट कैट्स हैं लाइक दिस वन इज द डेजर्ट कैट. ये डेजर्ट कैट्स जो है वो दरख्तों के ऊपर चढ़ जाती हैं और मतलब ज़्यादातर जो है वो पीक्स पे स्टोनी हिल्स के ऊपर या यूँ कह लें कि जंगल जो जंगल कैट्स हैं ये वहाँ पर मिलती हैं मतलब दरख्तों के ऊपर. चिंकारा, दिस वन इज अ चिंकारा, वेरी ब्यूटीफुल एनिमल, एंड हिरन जिसे बोलते हैं, और इस तरह नीलगाय जिसे ब्लू बुल कहते हैं और वो भी यहाँ पे प्रेजेंट है. इसके अलावा बर्ड्स की स्पीशीज में उबारा बस्टर्ड है, पेरीग्राइन फाल्कन्स हैं, सैकर फाल्कन्स हैं, ब्लैक बैक वुल्चर्स हैं. सो दीज आर सम मोस्ट कॉमन काइंड ऑफ बर्ड स्पीशीज दैट आर प्रेजेंट हियर. और अकॉर्डिंग टू द रेप्टाइल्स द इंडियन कोबरा जो है नागराज जिसे बोलते हैं, तो वो इंडियन कोबरा जो है जो फ्रीडिंग कर सकते हैं अपनी मतलब जो हेड से बिलो जो रीजन है नेक वाला रीजन उसकी फ्रीडिंग कर लेता है और इंडियन कोबरा है. रसल वाइपर्स हैं, सॉस गिल वाइपर्स हैं और मॉनिटर लिजर्ड. सो दीज आर द सम मोस्ट कॉमन रेप्टाइल स्पीशीज प्रेजेंट इन दिस चोलिस्तान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. सो थैंक यू वेरी मच. नेक्स्ट इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हाजिर होंगे. ये आज हमने चंद एक मोस्ट कॉमन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो है वो डिस्कस किए हैं. अल्लाह हाफिज़.